الله الرحمن الرحيم والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينأون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم أما بعد السلام علیکم دوستو ایک بار پھر حاضر ہوئے ہیں آپ کی خدمت میں اپنے پروگرام کو لے کر پروگرام میں آپ کا سواگت ہے پچھلے پروگرام میں ہم نے جو بحث شروع کی تھی وہ گناہوں کے بارے میں تھی یعنی کچھ گناہ اور اس کے احکام جس میں ہم نے سب سے پہلے غصب یعنی کسی کی جگہ پر کسی چیز پر قبضہ کرنا کسی چیز کو چھیننا اس کے احکام ہم نے بیان کیے تھے آج ہمیں آپ کے سامنے جھوٹ بولنے غیبت کرنے وغیرہ کے سلسلے میں گفتگو کرنی ہے مختصر طور پر ان کے مختصر احکام بیان کرنے ہیں البتہ یہاں پر ہم جو ہے وہ احکام بیان کرنے پر اکتفا کریں گے اور اگر اس کی مفصل بحث آپ کو دیکھنی ہے کہ جھوٹ بولنے کے کیا اسباب ہیں کیوں انسان جھوٹ بولتا ہے کیا کیا نقصانات ہیں کیا علاج ہے کہ انسان جھوٹ بولنا چھوڑ دے اگر یہ ساری چیزیں دیکھنی ہیں اسی طرح سے غیبت کے سلسلے میں اگر سب کچھ دیکھنا ہے کہ غیبت کی جو ہے کس طریقے سے روایات میں مذمت کی گئی ہے اس کے اثرات کیا ہیں انسان کی زندگی پر کیا عوامل ہیں جن کی وجہ سے انسان غیبت کرتا ہے اور کیا علاج ہے غیبت نہ کرنے کا کہ انسان غیبت کرنا چھوڑ دے اس کا کیا طریقہ ہے کیا علاج ہے یہ سب جو ہے مفصل طریقے سے ہم نے بیان کیا ہے درس اخلاق میں جس کو اگر آپ حضرات دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ مراجعہ کریں ویب سائٹ کی طرف www.alhasnain.org اس پر جو ہے وہ درس اخلاق ہندی کے نام سے یعنی اسلامی اخلاق ہندی زبان میں آپ کو جو ہے مل جائے گا اس میں آپ مفصل طریقے سے اس کے بارے میں دیکھ سکتے ہیں خیر یہاں پر ہمیں احکام بیان کرنے ہیں سب سے پہلے ہم جھوٹ کے بارے میں بیان کریں گے جھوٹ جو ہے آپ سبھی حضرات جانتے ہیں ایک بہت بری صفت ہے اور اس کی جو ہے آیات میں بھی روایات میں بھی مذمت کی گئی ہے وَلَعْنَتُ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ نَجْعَلُ لَعْنَتَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ یعنی اللہ کی لعنت جو ہے وہ جھوٹوں پر ہے اور اسی طریقے سے جو ہے وہ روایات میں بڑی مذمت ہے یہاں تک کہ آیا ہے کہ تمام گناہوں کی چابی جو ہے وہ جھوٹ ہے یعنی اگر تمام گناہ ایک کمرے میں بند ہوں تو اس کی چابی جو ہے وہ جھوٹ ہے جیسے جھوٹ انسان بولتا ہے گناہوں کے کمرے کا تالا کھلتا ہے یا گناہوں کے شہر کا کہوں تالا کھلتا ہے اور انسان پھر جھوٹ گناہ پر گناہ کرنے لگتا ہے لہذا جو ہے وہ انسان کو جھوٹ بولنے سے پرہیز کرنا چاہیے جھوٹ نہیں بولنا چاہیے سب سے پہلا مسئلہ تو جھوٹ کے سلسلے میں یہ ہے کہ جھوٹ جو ہے وہ ایک حرام کاموں میں سے ہے حرام کاموں میں سے ایک ہے اور گناہ کبیرہ میں سے بھی ایک گناہ ہے یعنی اگر کسی انسان نے جھوٹ بولا تو اس نے حرام کام کیا ہے اور گناہ کبیرہ کا مرتکب ہو گیا ہے دوسرا مسئلہ یہاں پر ہم نے جیسا کہ عرض کیا کہ ہم کو صرف یہاں پر مختصر طور پر ان کے احکام بیان کرنے ہیں تفصیلی گفتگو کے لیے جو ہم نے ویب سائٹ بتائی ہے اس کی طرف مراجعہ کریں دوسرا مسئلہ بہرحال یہاں پر یہ ہے کہ اگر کوئی بہت مہم مسئلہ پیش آ جائے دیکھیں ہم نے وہاں پر بھی آپ حضرات اگر جو ہے اس کو دیکھیں درس اخلاق کو تو وہاں پر بھی ہم نے بیان کیا تھا کہ بعض مقامات ایسے ہیں کہ جہاں پر جو انسان جھوٹ بول سکتا ہے مثال کے طور پر جو ہے جنگ کے میدان میں دشمن سے جھوٹ بولا جا سکتا ہے
या इसी तरीके से दो मोमिन के दरमियान सुलह कराने के लिए झूठ बोला जा सकता है। यहाँ भी वही मसला बयान कर रहे हैं कि अगर कोई बहुत अहम मसला पेश आ जाए, मिसाल के तौर पर अगर सच बोल देंगे या झूठ नहीं बोलेंगे तो किसी की जान चली जाएगी या ख़ुद इंसान की जान चली जाएगी, या जो है वो अगर सच बोल दिया जाए या अगर कोई झूठ ना बोला जाए तो सबब उसका उसकी वजह से क्या होगा, उसकी वजह से जो है वो किसी घर में जो है वो इख्तलाफ हो जाएगा। मिसाल के तौर पर जो है वो मियाद बीवी के दरमियान इख्तलाफ होगा और नतीजा क्या होगा, नतीजा ये होगा कि बात तलाक वलाक तक पहुंच जाएगी। मसलन जो है शोहर अगर सच बोल दे, कोई मसला ऐसा पेश आ जाए कि अगर उसमें सच बोल दे तो लड़ाई झगड़ा होगा और तलाक की नौबत आ जाएगी, या बीवी अगर सच बोल दे किसी मसले में या झूठ ना बोले, कोई ऐसा मसला पेश आ जाए ज़िंदगी में और उसमें जो है वो अगर वहाँ पर झूठ ना बोला जाए तो गोया बात बिगड़ जाएगी, घर जड़ जाएगा और तलाक वगैरह की नौबत आ जाएगी। ऐसी सूरत में जो है वो फुकहा फरमाते हैं कि झूठ बोलने में कोई इश्काल नहीं है, अलबत्त झूठ जो बोल रहा है वो उसी नियत से बोले, या तो जान बचाने की नियत से या इख्तलाफ को दूर करने की नियत से झूठ बोला जाए। ये दो मसले थे जो हमने आपके सामने झूठ के सिलसिले में बयान किए हैं। अब गीबत के बारे में हम चंद मसले आपके सामने यहाँ पर बयान करेंगे। गीबत के बारे में हमने पहले ही बयान किया था कि बहुत बुरी सिफत है और कुरान मजीद में गीबत को नस्बत दी गई, तशबीह दी गई है मरे हुए भाई का गोश्त खाने से, जैसा कि हमने सूरह हुजरात की आयत पेश की थी दर्स अखलाक में, कि वहाँ पर इरशाद होता है कि वला यग़तब बअदुकुम बअदन, तुम में से कोई एक दूसरे की गीबत ना करे। अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहम अखीह मैतन, क्या तुम में से कोई इंसान ये पसंद करेगा कि वो अपने भाई का, अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाए। फकरह तुम, हतमन और यकीनन तुमको जो है ये बात बुरी लगेगी कि तुम अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाओ। बस यही जो है गीबत का हुक्म है, उसी तरीके से जो है वो गीबत है, लिहाजा तुमको ये भी बुरा लगना चाहिए। चुनांचे जो है वो गीबत मुर्दा मोमिन भाई का गोश्त खाने के बराबर है और इस बुरी बीमारी से इंसान को परहेज़ करना चाहिए। गीबत क्या है? मिसाल के तौर पर कोई इंसान किसी काम को अंजाम देता है, गलत काम को, या किसी इंसान के अंदर जो है कोई बुरी सिफत है जिसकी दूसरों को खबर नहीं है और वो ये भी नहीं चाहता है कि कोई इंसान दूसरों के सामने मेरी उस सिफत को बयान करे। ऐसी सूरत में जो कोई आता है और आने के बाद जो है उसकी उस सिफत को, उस काम को, उस आदत को लोगों के सामने बयान करता है जो नहीं चाहते हैं, और जिसकी गीबत की गई, जिसकी ये सिफत या काम बयान किया गया है वो भी नाराज़ होता है, तो इसको जो है वो गीबत कहा जाता है। अब यहाँ पर जो है वो तीन मसले हैं जो आपके सामने बयान करने हैं। सबसे पहला मसला ये है कि गीबत करने वाला भी जो है वो गुनाहगार है और गीबत सुनने वाला भी गुनाहगार है, यानी गीबत करना भी हराम और सुनना भी हराम, यानी न कि गीबत करने वाले को करनी चाहिए और अगर कर भी रहा है तो किसी को सुननी नहीं चाहिए। बल्कि यहाँ पर फ़र्ज़ ये है कि अम्र बेमारूफ और नहीं अज़ मुनकर के उनवान से उसको जो रोकना चाहिए कि गीबत नहीं करो, और जिसकी गीबत की जा रही है अगर उसकी कोई अच्छाइयाँ हमको मालूम है, सुनने वाले को मालूम है, तो उसको चाहिए कि वो गीबत कर, जिसकी गीबत की जा रही है उसकी गीबत को दूर करते हुए, रद्द करते हुए कि तुम गलत करे, उसकी अच्छाइयों को बयान करे। दूसरी चीज़ ये बयान कर दूँ आपके सामने कि गीबत जो है वो सिर्फ़ उन आदतों, उन सिफतों या उन कामों को कहा जाता है जो सिफतें या आदतें उस शख्स में पाए जाते हैं जिसकी गीबत की जा रही है, या जो काम उसने अंजाम दिया है जिसकी गीबत की जा रही है, अगर उसको बयान किया जाता है तो गीबत है। लेकिन अगर कोई ऐसी सिफत या कोई ऐसी निस्बत किसी की तरफ दी जाए जो उसके अंदर पाई ही नहीं जाती है तो फिर इसको जो है गीबत नहीं बल्कि तोहमत कहा जाता है, और इसका गुनाह जो है गीबत से भी ज़्यादा बढ़कर होता है। इसके बाद जो है वो दूसरा मसला यहाँ पर यह है कि अगर इंसान जो है वो किसी की गीबत करे, यानी किसी इंसान ने किसी की गीबत कर दी है तो उसने हराम काम किया है, उसकी ज़िम्मेदारी क्या है? उसकी ज़िम्मेदारी ये है कि उसको चाहिए कि अपने गुनाह से तौबा करे। लेकिन अब यहाँ पर ये कि अपने गुनाह से जो उसने अंजाम दिया है उससे तौबा करने के बाद जिसकी गीबत की थी उससे बताए, उससे माफ़ी मांगे,
या उससे ना बताए, इसके बारे में जो है वो उलमा के दरमियान इख्तलाफ़ है, यानी फतवा जो है वो मुख्तलिफ है। बाज़ फुकहा और मराजीन कहते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि उससे बताए, यानी सिर्फ तौबा कर लेना काफ़ी और उससे बताना ज़रूरी नहीं है। लेकिन बाज़ मुज्तहिदीन का कहना यह है कि अगर उससे बताने में कोई फसाद का खौफ ना हो, किसी तरीके की किसी ख़राबी का खौफ ना हो, तो बेहतर यह है कि उसको जो है वो बता दिया जाए। मिसाल के तौर पर जो है वो अगर कोई इंसान किसी की गैबत करता है और अगर उससे बताए, यानी माफ़ी मांगे और उससे बताए कि मैंने आपकी गैबत की थी, माफ़ी मांगना चाहता हूँ आपसे, तो नतीजा क्या होगा? नतीजा ये होगा कि जो अब तक दोस्ती बनी हुई थी, जो ताल्लुकात बने हुए थे, वो बिगड़ जाएंगे, हालत ख़राब हो जाएंगे। तो ऐसे सूरत में वो सिर्फ़ अल्लाह से तौबा कर ले, बताना ज़रूरी नहीं है। लेकिन अगर ये मालूम है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा और दोस्ती और ताल्लुकात बाकी रहेंगे और भी कोई और ख़राबी लाजिम नहीं आएगी, तो फिर बेहतर ये है कि जिसकी गीबत हुई है उससे बता दिया जाए, यानी तौबा भी की जाए और उसको भी राज़ी किया जाए कि मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ, मसलन मैंने आपकी गीबत की थी। इसके बाद जो है वो तीसरा मसला ये है, जैसा कि अहादीस में वारिद हुआ है कि कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी गिबत जो है वो जायज़ है, जिनमें से एक जो है वो शख्स है कि जो लोगों के दरमियान बिदत फैलाता है, एक वो शख्स है कि जो फासिक है, यानी खुल्लम खुल्ला गुनाह अंजाम देता है, उसी के मुतालिक जो है यहाँ पर एक मसला है। नमाज़ों को छोड़ना, यानी नमाज ना पढ़ना भी एक गुनाह है, लेकिन यहाँ पर मसला यह है कि अगर कोई शख्स नमाज नहीं पढ़ता है लेकिन वो अपने इस गुनाह को, यानी नमाज ना पढ़ने के गुनाह को लोगों पर आश्कार नहीं करता, यानी नमाज नहीं पढ़ता है वो लेकिन लोगों को नहीं मालूम कि पढ़ता है या नहीं पढ़ता है, और वो बताता भी नहीं कि मैं नमाज नहीं पढ़ता हूँ, यानी ये जो गुनाह है लोगों पर उसका आश्कार नहीं है, लोग नहीं जानते हैं उसके इस गुनाह के बारे में, तो ऐसी सूरत में जो है उसकी गीबत करना जायज़ नहीं है। अलबत्ता अम्र बिल मारूफ़, यानी अच्छाइयों का हुक्म देने और बुराइयों से रोकने के उनवान से जो है उसको टोका जा सकता है, यानी अगर कोई इंसान नमाज नहीं पढ़ता है और अपने नमाज ना पढ़ने को लोगों के सामने जाहिर भी नहीं करता है, यानी लोगों को नहीं पता है कि नमाज पढ़ता है या नहीं पढ़ता है, तो ऐसी सूरत में उसकी गीबत जायज़ नहीं है कि एक इंसान को पता हो कि नमाज नहीं पढ़ता है और वो जाके उसकी गीबत कर दे। हाँ, उसको जो है वो टोक सकता है, उससे कह सकता है कि भाई आप नमाज क्यों नहीं पढ़ते, नमाज पढ़ा करें, ये जो है उससे कहा जा सकता है। ये गीबत के अहकाम थे जो हमने आपके सामने बयान किए हैं। अब यहाँ पर जो है वो गना और मौसीकी यानी म्यूज़िक के बारे में चंद एक अहकाम आपके सामने बयान करेंगे। सबसे पहले तो गना कहते किसे हैं ये मैं आपके सामने बयान कर देता हूँ। यहाँ पर फुकहा और मराजीन की नज़र और उनके कौल के मुताबिक गना जो है वो सिर्फ़ अच्छी आवाज़ और अच्छे तरीके से पढ़ने को नहीं कहते हैं। मिसाल के तौर पर किसी की आवाज़ बहुत अच्छी है और वो बहुत अच्छे अंदाज़ में किसी चीज़ को, मसलन क़ुरान को या किसी कसीदे को, किसी शेर को, मर्सिये को पढ़ता है, सिर्फ जो है यानी अच्छी आवाज़ से पढ़ने को, या कोई और कुछ भी पढ़ता है, सिर्फ उसको जो है वो सिर्फ़ अच्छी आवाज़ से पढ़ने को गना नहीं कहते हैं। बल्कि गना क्या है? गना ये है कि आवाज़ को खींचना, सिर्फ ये नहीं, देखिए सारी चीज़ें एक साथ मिलाकर हैं, सिर्फ आवाज़ का खींचना गना नहीं है बल्कि खींचना, खींचने के साथ साथ जो है वो ऊपर नीचे यानी कम और ज़्यादा आवाज़ को करना, यानी आवाज़ में नशेब व फराज़ लाना, और सिर्फ नशेब व फराज़ लाना जो है वो गना नहीं है बल्कि सारी चीज़ें जो भी हम बयान करेंगे वो शामिल हैं। सबसे एक तो ये कि आवाज़ को खींचना, दूसरे जो है वो नशेब व फराज़ लाना, यानी जो है वो आवाज़ के अंदर जो है वो कमी और ज़्यादती करना, उठाव और चढ़ाव जिसे कहा जाता है। इसी तरीके से इस कैफियत से या इस तरीके से कि इंसान जो है वो अपनी मामूली हालत से खारिज हो जाए, यानी
इंसान को जो है वो एक तरीके से गुम कर दे, खो दे इंसान को, इंसान जो है वो खो जाए उस आवाज़ को सुनकर, यानी ये कि इंसान पर जो है वो तरबतारी हो जाए एक, और दूसरे जो है वो इस तरीके से हो कि मालूम हो कि ये जो है ऐसी महफिलों से मुतालिक है, और वो जो है जो आवाज़ वो पढ़ रहा है, कोई भी पढ़ रहा है, वो इस तरीके से होनी चाहिए कि लगे कि हाँ ये आवाज़ जो है वो खेल कूद और ऐसे जो है वो बुरी चीज़ों से मुतालिक है, यानी अच्छी चीज़ों से इसका ताल्लुक जो है वो इस तरीके की आवाज़ का ताल्लुक नहीं पाया जाता है, और उसके जो है वो जो अवज़ार और आलात जो उसमें इस्तेमाल किए गए हैं, जो चीज़ें वसीला बनाई गई हैं उस आवाज़ को पैदा करने के लिए, उस आवाज़ को बनाने के लिए, उसमें जो चीज़ें इस्तेमाल की गई हैं वो चीज़ें भी वैसे ही हों कि जिनको जो है आम तौर पर जो है वो मौसीकी वग़ैरह में या जो है इस तरह की चीज़ों में इस्तेमाल किया जाता है। अगर ये सारी चीज़ें एक साथ जमा हो जाएं, यानी आवाज़ जो है वो खींच भी रहे हैं, आवाज़ में जो है वो ठान चढ़ान भी है, इसी तरीके से जो है इंसान को मामूली हालत से निकाल कर जो है वो गुम कर देता है, खो देता है, और तीसरी चीज़ जो है वो आवाज़ जो है वो ऐसे प्रोग्राम से मुतालिक है कि जो सिर्फ़ खेल कूद और बेहुदा कामों के लिए होती है, ऐसी आवाज़ है, और तीसरे जो है उसमें जो चीज़ें इस्तेमाल की गई हैं वो चीज़ें भी ऐसी हैं कि जो मौसीकी वग़ैरह से मुनासिबत रखती हैं, तो इसको जो है वो गिना कहा जाता है। इसके बाद जो है वो गिना के यहाँ पर चंद अहकाम आपके सामने हमको बयान करने हैं, लेकिन चूँकि हमारा वक्त समाप्त हो चुका है, लिहाजा अब आपसे हम खुदा हाफ़िज़ चाहते हैं। अगले प्रोग्राम में आपके लिए आपके सामने हम गिना के अहकाम को बयान करेंगे। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية وعرفان الحرمة وأكرمنا بالهدى والاستقامة وسدد ألسنتنا بالصواب والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين